हेलो एवरीवन, वेलकम टू ऑल ऑफ यू। आज हम करेंगे फोनिक साउंड्स ऑफ अल्फाबेट्स। प्यारे बच्चों, जिस प्रकार से पशु पक्षियों की, मनुष्यों की, सबकी अपनी अपनी अलग बोलियां होती हैं, उसी प्रकार से हमारे जो अल्फाबेट्स हैं इनकी भी अपनी अलग अलग बोलियां होती हैं। प्यारे बच्चों, जो अल्फाबेट्स होते हैं ABCD, ये संख्या में 26 होते हैं, 26, और इन सब की अपनी अपनी अलग अलग बोलियां होती हैं और इन्हीं बोलियों को हम कहते हैं फोनिक साउंड्स। प्यारे बच्चों, अगर आप इन अल्फाबेट्स की साउंड को सीख लेते हैं तो इंग्लिश पढ़ना आपके लिए बहुत ही आसान हो जाएगा। तो आइए बच्चों, आज इन सभी अल्फाबेट्स की फोनिक साउंड्स के बारे में जानेंगे और समझेंगे। फोनिक्स साउंड ऑफ अल्फाबेट्स। ए सेज ए। बच्चों, ए कैसे बोलता है? ए। बी सेज ब। बी कैसे बोलता है? ब। सी सेज क। सी सेज क। डी सेज ड। डी सेज ड। ई सेज एह। ई सेज एह। F says f. F says f. G says g. G says g. H says h. H says h. I says e. I says e. J says j. J says j. K says k. K says k. L says l. L says l. M says m. M says m. N says n. N says n. O says o. O says o. P says p. P says p. Q says q. Q says q. R says r. R says r. S says s. S says s. T says t. T says t. U says a. U says a. V says v. V says v. W says v. W says v. X says x. X says x. Y says y. Y says y. Z says z. Z says z. Thanks for watching.